Manish Ranjan Jena is a renowned visual artist based in Bhubaneswar, Orissa. Manish, born in 1968 in a small village of Mayurbhanj district of rural Orissa, was educated at Bhubaneswar-based BK College of Art. Manish Ranjan Jena has been known for being a figurative feminist because his works largely represent women and issues around them. Through his works, he draws attention to the most pertinent issues faced by women in the heteropatriarchal society. His works can be seen as a reflection of society, where morality and reality are at constant war with each other. Many of his works pull from the Hindu tradition and sensibility, where he intervenes as a social activist by drawing parallels from his current socio-cultural environment. His female figures are both shown as the divine goddesses but are also chained and oppressed by patriarchy. Jena's works from the Gandhi series are a clear indication of how he perceives the world and take a philosophical approach in his methodology. While talking about his Gandhi series, he describes the theme of the paintings as the character and ideology of Gandhi, which nowadays reflected over several youths. But unfortunately, we are taking this reflection on another way instead of considering that ideology. His entire Gandhi series is a dialogue with self, society, ideology, and the present reality in question. It is a portrayal of the dilemma that the artist is also going through while he is meditating over the truth and ideals of the society. His works have been a part of collections of many prestigious institutions and residences, such as the residence of Little Charlie, son of Charlie Chaplin, in Switzerland and London, Living Colour Exposition Switzerland, Atlanta Hotel Zurich, Orissa State Museum, Orissa Governor's House Bhubaneswar, Orissa Secretariat Bhubaneswar, Orissa Lalit Kala Academy Bhubaneswar, Swaraj Bhavan Bhopal, Adivasi Lok Kala Museum Khajuraho, Royal Museum Jhansi, private collection by Orissa Chief Minister Shri Naveen Patnaik. Krishna Art Gallery, New Delhi, MIC Art Gallery, New Delhi, Times of India, etc. His works have been praised in many national and international forums such as Living Colour Exposition of Switzerland, Bharat Bhavan of Bhopal, Lalit Kala Academy of New Delhi, etc. Myself, Mr. Manas Ranjan Jena, artist from Bhubaneswar. मैं 20 साल से पेंटिंग कर रहा हूँ और इसके अंदर में मैंने एक दो सीरीज़ किया है, जो सीरीज़ मेरा जो खुद का सीरीज़ है जिसका नाम है प्रतीक्षा। और इसी सब्जेक्ट में, इसी कॉन्सेप्ट में मैंने बहुत सारे पेंटिंग किया है। तो ऐसा तो लोग समझते हैं कि मतलब प्रतीक्षा का मतलब कोई लेडी उसका हस्बैंड को टेलीफोन वेट किया है, बात ये नहीं है। तो इसमें मैंने सोशल व्यूज़ का भी लिया है, जैसे कि हम अभी तक कम्प्लीटली शिक्षित नहीं हुए हैं सारे इंडियंस, हमारा पास अभी भी सारे लोगों के लिए खाना नहीं है, हमारे लिए पानी भी नहीं है। सो हम ये सारे सॉल्व होने के लिए इंतज़ार किए हैं, तो वेट किए हैं। तो इसी हिसाब में मैंने प्रतीक्षा सब्जेक्ट को सोशल इश्यूज के साथ मैंने जुड़ा है। और दूसरा मेरा जो कॉन्सेप्ट है वो है गांधी सीरीज के ऊपर। मैंने एक कंप्लीट सीरीज काम किया है जिसमें 20-25 पेंटिंग मैंने बनाया है। इस गांधी सीरीज में भी मैंने जो पेंटिंग्स बनाया है, इसमें गांधी जी की जो आदर्श है, उनका जो कैरेक्टर है, वो कैरेक्टर को मैंने सोशल इश्यूज का साथ जुड़वाया है। और गांधी आदर्श आजकल यंग सोसाइटी में कितना इन्फ्लुएंस्ड है, इसी बारे में भी मैंने पेंटिंग बनाया है। और दूसरा बात है कि मतलब वुमेन फ्रीडम के लिए भी उनका कैरेक्टर कैसे हेल्प कर रहा है, ये भी मैंने बनाया है। और गांधी जी का कैरेक्टर को रामायण का साथ मैंने कंपेयर किया, ये भी एक पेंटिंग का एक पार्ट है। तो ये सारे काम मैंने 2-3 साल के अंदर एक गांधी सीरीज मैंने कंप्लीट किया है, जो काफ़ी अच्छा अच्छा
कलेक्टर लोगों का पास है, और नेशनली इंटरनेशनली प्रेजेंटेशन हुआ है, एग्जीबिशन हुआ है, तो मैं इसमें काफ़ी सेटिस्फाइड हूँ। मेरा जो स्टूडियो में मैं काम करता हूँ, तो वो काम में मैं काफ़ी ब्रश इस्तेमाल नहीं करता हूँ, और स्पेशली मैंने एक एक्सपेरिमेंट, मेरा कैनवास के ऊपर हर वक्त एक्सपेरिमेंट करता हूँ, तो ढूंढता हूँ किस टाइप का नया इफेक्ट निकलेगा, और न्यू टाइप ऑफ एक्सप्रेशन कैसे पेंटिंग से निकलेगा, और किसी टाइप का न्यू टाइप ऑफ एक्सपेरिमेंट करके एक न्यू टाइप ऑफ रिजल्ट भी दे सकता हूँ। तो ये सारी चीज़ में मैंने प्रयास करता हूँ हॉर पेंटिंग में, तो मेरा पेंटिंग में काफ़ी ब्रश से ज़्यादा मेरा एक्सपेरिमेंट रहता है, और सब्जेक्ट तो मेरा खुद का सब्जेक्ट रहता है, और वो मेरा एक्सपेरिमेंट सब्जेक्ट का साथ में इसको मर्ज करता हूँ। और स्पेशली ये जो मेरा पेंटिंग बन रहा है, ये पेंटिंग हिना भट्ट आर्ट वेंचर के लिए मैंने बना रहा हूँ, एंड थैंक्स टू हिना भट्ट फाउंडेशन कि मुझे ये स्कोप दिए हैं, ये जो नेशनल लेवल का आर्ट कैंप चल रहा है उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए, सो मैं आभारी हूँ हिना भट्ट फाउंडेशन के लिए। और ये कैंप को मुझे दो पेंटिंग कैंप के लिए मुझे बनाना है, और इसमें भी काफ़ी एक्सपेरिमेंट मैंने किया है, इसमें काफ़ी यूज किया है डिफरेंट टाइप ऑफ आर्ट इक्विपमेंट्स मैंने इस्तेमाल किया है ताकि इसको गुड इम्प्रेशन दूँ। ये जो पेंटिंग मैंने बनाया है ये दुर्गा के ऊपर बनाया है, और दुर्गा को स्पेशली एक डिफरेंट फॉर्म में मैंने दिया है, जिसमें महिषासुर है, बहुत ही सारे पावर है उनका पीछे था, तो उसको मैंने डिफरेंट वे में प्रेजेंट किया है, एंड स्पेशली मैंने ये पेंटिंग को हिना भट्ट फाउंडेशन के लिए बनाया है, जो हिना भट्ट फाउंडेशन अभी एक नेशनल लेवल की आर्ट कैंप ऑर्गेनाइज कर रहा है, और मैं भी उसका एक पार्ट हूँ। सो मैं बहुत ही धन्यवाद दूंगा हिना भट्ट फाउंडेशन को कि वो मुझे
ये प्रोग्राम में शामिल किया है, इसलिए मैं बहुत ही आभारी हूँ। और ये कैंप स्पेशली जो क्यूरेट कर रहे हैं मिस्टर बसंत राव, इज़ ए वेरी एमिनेंट आर्टिस्ट एंड अ वेरी बिग क्यूरेटर, सो मैं उनको भी थैंक्स देने के लिए चाहता हूँ ताकि मुझे ये कैंप में पार्टिसिपेट करने के लिए काबिल समझे। मुझे बहुत अच्छा लगता है एक्चुअली जो पेंटिंग बनाने में जो करेक्टर में पुट करता हूँ, कोई एलिमेंट पुट करता हूँ, सो इंडियन माइथोलॉजी फिगर्स को पेंटिंग बनाने के लिए मुझे काफ़ी इंटरेस्ट है। सो जैसे कि मैंने दूसरा पेंटिंग बनाया था दुर्गा एंड स्पेशली हिनावट आर्ट वेंचर के लिए मैं ये पेंटिंग भी बनाया है। ये करेक्टर है लक्ष्मी जी का, इसमें मैंने काफ़ी डिफरेंटली प्रेजेंट किया है। सो ड्राइंग इज़ कम्प्लीटली डिफरेंट, सेम फीचर, क्योंकि हम इंडियन माइथोलॉजी को चेंज नहीं कर पाएंगे, लेकिन एक डिफरेंट टाइप का प्रेजेंट दे सकते हैं। इंडियन माइथोलॉजी जो फिगर्स है उसको बनाने के लिए एक्चुअली मुझे मज़ा आता है। सो हमारा जो माइथोलॉजी में, जो हिंदू शास्त्र में जितना करेक्टर्स है, रावण, राधा कृष्णा, दुर्गा, ये सारे करेक्टर को मैंने थोड़ा डिफरेंट ड्राइंग्स में प्रेजेंटेशन करने के लिए, जो मेरा पेंटिंग में मुझे खूब अच्छा लगता है और काफ़ी अप्रिसिएशन भी आता है। तो हिनावट फाउंडेशन आर्ट वेंचर के लिए जो मैंने दो पेंटिंग बनाया है, एक दुर्गा बनाया है और एक लक्ष्मी बनाया है, ये लक्ष्मी पेंटिंग को भी मैंने हिनावट आर्ट वेंचर के लिए मैंने बनाया है, तो उसी में भी काफ़ी मैंने एक्सपेरिमेंट किया है और डिफरेंट ड्राइंग दिया है और उसको एक कम्प्लीटली, जैसे कि लोटस को मैंने एक डिफरेंट फॉर्म में प्रेजेंटेशन दिया है, लोटस को मैं एक डिफरेंट प्रेजेंटेशन दिया है और काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट है इसमें, ब्रश का काम काफ़ी कम है। सो मुझे थैंक्स देना है हिनावट फाउंडेशन को, स्पेशली हिना जी को, कि ये पेंटिंग कैंप के लिए मुझे अप्रोप्रिएट समझे, एंड मैं थैंक्स दूंगा मिस्टर बसंत राव जी को कि उसका क्यूरेशन में मुझे काम करने का मौका मिला है। सो थैंक यू हिनावट फाउंडेशन।